अरे चलो घर चलती हूँ। अरे वाह मछली, चलो जल्दी से पकड़ लेती हूँ। अरे वाह मछली भी फंस गई, चलो निकालती हूँ। अरे मीना कहाँ हो तुम, जल्दी आओ। हाँ रीना अभी आती हूँ। हाँ बताओ क्या बात है। अरे मीना ये देखो कितनी बड़ी मछली। अरे बाप रे, चलो भाग जाती हूँ। तो चलो अब मैं जल्दी से मछली बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो सबसे पहले नमक को गरम कर लेना है और फिर उसके ऊपर मछली रखकर फिर से नमक डाल देना है। तो अब मैंने पूरी तरह से मछली को ढक दी है, लेकिन एक मिनट। अरे यार ये कहाँ से खुशबू आ रही है, चलो देखती हूँ। अरे